इस प्रोडक्ट में स्क्रैच एंड विन कार्ड मिला है। अगर मुझे इसमें 10 करोड़ रुपए मिल गए तो मैं एक लंबी छुट्टी पे जाऊंगा। दोस्तों, क्या आप रेट्रो स्टाइल टाइपराइटर के दीवाने हो? कंप्यूटरों का कहर मचने से पहले टाइपराइटर का जमाना हुआ करता था, तब लोग टाइपराइटर में टाइप करते थे। तो ये प्रोडक्ट आपकी यादें ताज़ा कर देंगी। तो वेलकम टू ऑफ बीट डेक्स्टर ब्लूटूथ वायरलेस कीबोर्ड मिनी पोर्टेबल 85 टाइपराइटर रेट्रो कीबोर्ड रिव्यू। अब इसके नाम से आपको पता चल गया होगा कि आपको टाइपराइटर वाली वाइब्स देगा, ठीक है। और अनबॉक्सिंग और रिव्यू दोनों एक साथ हो जाता है। अच्छा, पहले मैं इसका प्राइस बता देता हूँ। प्रोडक्ट बाहर निकाल देते हैं और ये कुछ कागज़ पत्र हैं। इसका प्राइस है 2999 रुपीज़, आप देख पा रहे हैं। लेकिन अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में जो मैंने लिंक दिया है वहाँ से बाय करते हैं तो आपको एक हैवी डिस्काउंट मिलेगा। थैंक यू, आई मीन यू आर वेलकम। एनीवेज, तो ये है इसका यूज़र मैनुअल और यहाँ पे आपको देखिए स्क्रैच एंड विन है। और देखते हैं इसमें क्या मिलेगा। और क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा support@offbeatstores.com। 1-2 करोड़ रुपए हैं क्या इसमें? है, चलो देखेंगे इसको। एनीवेज, तो ये रहा प्रोडक्ट। मुंह दिखाई की जाए, लेकिन करने से पहले दिखा देता हूँ मैं आपको। ये एक बैटरी ऑपरेटेड प्रोडक्ट है। यहाँ पे आपकी बैटरी जाएंगी, यहाँ देख सकते हैं आप। और साथ ही ये रहा आपका USB कनेक्टर। ये आपका कनेक्ट होगा, इसकी वाइड रेंज ऑफ कंपैटिबिलिटी है एंड्रॉयड से, विंडोज़ से, PC से, टैबलेट से। तो काफ़ी अच्छा कंपैटिबल डिवाइस है। और ये रही बैटरी जो इस पर कनेक्ट होने वाली है। कंपनी आप कोई भी लगा लीजिए, आपके यूसेज के ऊपर डिपेंड करता है। चलो अब दुल्हन की मुँह दिखाई की जाए। ये रही नई नवेली दुल्हन, है ना? अच्छी है ना देखने में? देखो, आ रही है ना टाइपराइटर वाली फीलिंग। तो हाँ, कीबोर्ड जैसा ही है ये, मतलब लेकिन इसके जो कीज़ हैं वो राउंडेड टाइपराइटर शेप में है। और आपको याद है टाइपराइटर में यहाँ पे एक वो हुआ करता था, जैसे आप टाइपराइटर में कंटिन्यूसली टाइप नहीं कर सकते हो। जैसे कंप्यूटर में तो आपको एंटर दबा के लाइन चेंज करना पड़ता है, उसमें आपको लाइन चेंज करने के लिए यहाँ पे एक स्लाइडर हुआ करता था। जैसे कुछ भी लिखा फिर खचाक, तो वो वाली फील देने के लिए भी यहाँ पे आपको एक स्पेस दे रखा है। अब आप सोचेंगे कि ये बस एक नॉस्टैल्जिया फीलिंग के लिए है कि हाँ रेट्रो प्रोडक्ट है तो इसको लेना चाहिए। नहीं, ये एक प्रीमियम प्रोडक्ट है। इसमें ना ही आपका बल्कि आपका नॉस्टैल्जिया आता है, बल्कि इसमें कुछ आपको और भी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। जो इसका सबसे अच्छा फीचर है वो ये है कि ये 3 डिवाइसेस को एक साथ कनेक्ट कर सकता है। मतलब एट एनी गिवन टाइम साइमल्टेनियसली 3 डिवाइसेस चल रहे होंगे। आप यहाँ पे कीज़ देख रहे होंगे 2.4G, B1, B2। अब यहाँ पे आपको मिल जाता है ब्लूटूथ 5.1 मिल जाता है पहले डिवाइस के लिए। दूसरे के लिए आपको मिल जाता है 3.0 और तीसरा आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़। अब मैं आपको पास ला के दिखाता हूँ ज़रा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे Q पे लिखा है 2.4 गीगाहर्ट्ज़, W पे लिखा है B1, E पे लिखा है B2। तो जैसे कि मैंने कहा था कि आप कनेक्ट करेंगे 3 डिवाइसेस इसमें एक साथ, और उसमें आपको स्विच कैसे करना है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका जो मेन डिवाइस है जो आप पीछे कनेक्टर USB कनेक्टर से कनेक्ट करते हैं, तो आपको प्रेस करना है FN+Q, ठीक है। तो आपका पहला डिवाइस हो जाएगा। दूसरे डिवाइस के लिए आपको प्रेस करना है FN+W और तीसरे डिवाइस के लिए FN+E। साथ ही आप देख पा रहे होंगे ऊपर यहाँ पे इसके बहुत सारे आपको मल्टीमीडिया कीज़ दिख रहे होंगे। ये म्यूज़िक है, वॉल्यूम बटन है, ठीक है, म्यूट है, फॉरवर्ड, पॉज। तो ये एक मल्टीमीडिया कीज़ की तरह भी काम करते हैं F1 से लेके F12 तक। तो उसको एक्सेस करने के लिए आपको फिर से फंक्शन प्रेस करना है और F1, F2, F3 अपने यूज़ के हिसाब से। बाकी नॉर्मल F1, F2 का जो काम है वो तो ये करेगा ही करेगा, ठीक है। तो ये तो होगी इसके स्पेसिफिकेशंस की बातें। और हाँ, कलर वेरिएंट ये ब्लैक है। इसके अलावा आपको 2 और कलर मिल जाते हैं, और वो हैं, ये तो ब्लू मिल जाता है और ये मुझे थोड़ा लाइट ब्राउन ग्रेश सा लग रहा है। एनीवेज, बट हाँ, कलर आप अपनी चॉइस का प्रेफर कर सकते हैं। मैंने तो ब्लैक ही लिया है क्योंकि ब्लैक थोड़ा सा मतलब लगता है ना जानदार चीज़, ठीक है। तो ये थे इसके स्पेसिफिकेशंस। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये एक स्प्लैश प्रूफ पोर्टेबल कीबोर्ड है। अब ऑब्वियसली आप इतना खर्चा कर रहे हैं तो आपको क्वालिटी तो मिलेगा ही। एर्गोनॉमिक कर्व्ड डिज़ाइन है इसका, ठीक है।
ये जो इसकी कीज़ है इसको नाम दिया गया है साइलेंट फ्लोटिंग कीज़, जिसकी मदद से आप साइलेंट टाइपिंग भी कर सकते हैं। अब साइलेंट तो यार मतलब क्या बोलते हैं, मतलब साइलेंट तो एकदम खामोश हो गया, लेकिन हाँ ये देख पा रहे हैं आप एकदम धीरे धीरे प्रेस हो सकते हैं, मतलब मिनिमम से मिनिमम नॉइस। जैसे कि अगर कोई आ गया और आप पे अटैक कर रहा है और आपको तुरंत आपके कीबोर्ड को कनेक्ट करना है मोबाइल फ़ोन से या लैपटॉप से और मैसेज भेजना है मेरी जान बचाओ मेरी जान बचाओ, तो गजनी के केस में कल्पना का फ़ोन बज गया था, तो वैसा वैसे कोई इशू नहीं होने वाला है, आप धीरे धीरे टाइप कर सकते हैं। तो ये तो हो गया इसके फीचर्स की बातें। अब मैं आपको इसको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ अपने डिवाइस से। मैं इसको विंडोज़ से कनेक्ट करने जा रहा हूँ, लेकिन हाँ आप इसको मैक, क्रोम ओएस, एंड्रॉयड, आईपैड, आईफोन, एप्पल टीवी सेकंड और थर्ड जनरेशन जो कि ब्लूटूथ एनेबल्ड हो, कोई भी कंप्यूटर उससे कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था कि वाइड रेंज ऑफ कंपैटिबिलिटी है, तो कोई इशू नहीं होने वाला है इसमें। तो करते हैं इसकी बैटरी डालने की प्रक्रिया। आई होप एक ही बैटरी डले इसमें। ओ माय गॉड, डैम, मुझे लगा था ये वाली बैटरी जाएगी इस पर, पर ये वाली तो गई नहीं। चलो और बड़ी वाली बैटरी लेके आते हैं। तो मैं बैटरी परचेज़ करके ले आया, लेकिन जब मैं परचेज़ कर रहा था तो मैंने सोचा यहीं हाथ क्यों रोक लिए जाए, इस वजह से बैटरी के साथ साथ और भी चीज़ें आ गई हैं। एनीवेज मैं बैटरी ढूंढ के देता हूँ, ये रही। तो ये वाली बैटरी डलेगी, देख लीजिए, गौर से देखिए इसको। पहले मुझे लगा कि छोटी वाली 2 डलेगी, एनीवेज ये भी कहीं ना कहीं काम आ ही जाएगा। पहले एक डार्क फैंटेसी खा लेता हूँ, भूख लग गई है। पता है कभी कभी ना इसमें 2 की जगह 1 ही निकलता है और बड़ा गुस्सा आता है मुझे। खैर आपको पसंद है या नहीं पसंद है, खाना चाहोगे? ये लो। हाँ आ गया बैटरी बाहर। अब बस लग जाए। यस, ये रहा इसका कनेक्टर। और ये रहा लैपटॉप का पोर्ट। वो देखिए वहाँ पे आ गया लोगो, नोटिफिकेशन दिख रहा है, सेटिंग अपर डिवाइस। अच्छा जब तक सेटअप हो रहा है तब तक एक और डार्क फैंटेसी। वैसे मुझे लगता नहीं है कि इसमें कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी, और डायरेक्टली टाइप करना शुरू कर देता हूँ। यहाँ कीबोर्ड, यहाँ वर्ड, ठीक है। डिवाइस इज रेडी, ठीक है। ये दिख पा रहा होगा आपको। चलो जी चलना स्टार्ट करो। डिवाइस नहीं चल रहा, नहीं चल रहा, देखो कुछ भी टाइप नहीं हो रहा। पैनिक नहीं करने का, ऊपर देख रहा हूँ, लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ बटन मिलेगा, यह है इसका पावर बटन। इसको सिंपली खिसका देने का, लाइट आ जाएगी, ठीक है। और क्योंकि अभी हम 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे वर्क कर रहे हैं, इसलिए ये देखिए, आइए स्क्रीन पे देखिए। ना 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 ना। जैसा कि प्रॉमिस किया गया है, टाइपिंग काफ़ी स्मूथ है, नॉइज़ फ्री है, ठीक है। अब इसकी बाकी शक्तियों को टेस्ट करने के लिए यूज़ करेगा अपन ब्लूटूथ।
अगर आपको चपड़ चपड़ की आवाज़ आ रही है तो आपकी गलती है, भूख न लगती है क्या इंसान को। एनीवेज, ये रहा, आप अपने मोबाइल पे या फिर टैबलेट पे किसी भी चीज़ पे खोल सकते हैं अपना ब्लूटूथ, और यहाँ पे आपको दिख जाएगा ब्लूटूथ 5.0 कीबोर्ड, ब्लूटूथ 3.0 कीबोर्ड, जैसे कि मैंने बताया था। ठीक है, 3 डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। 5.0 होगा आपका दूसरा डिवाइस और 3.0 होगा आपका तीसरा डिवाइस। ठीक है, तो कनेक्ट करने के लिए मैंने बताया था FN+W। ये देखिए लाइट चेंज हो गई, और अपने डिवाइस से आपको बोलना है कि चलो कनेक्ट हो जाओ ब्लूटूथ 5.0 से। पेयरिंग और कनेक्टिंग। ये देखिए ब्लूटूथ 5.0 इज़ कनेक्टेड। तो जी हाँ, अब एक और डिवाइस ले लेता हूँ मैं, और अगर ये कनेक्ट हो गया तो ये अपनी ज़ुबान पे टिका रहा फिर। अरे हाँ, आप बोलोगे कनेक्ट करके दिखाया और कुछ चला के नहीं, तो ऐसे कैसे चलेगा। तो ये देखिए कनेक्टेड है डिवाइस, और ये रहा, ये लीजिए मेरी उंगलियां भी दिख जाएंगी अब आपको। ठीक है, तो सब्सक्राइब टू अर्शवुड, प्रेस द बेल आइकन। ठीक है, अर्शवुड 63 को इंस्टाग्राम पे और अर्शवुड 1 को टेलीग्राम पे फॉलो करो, इस वीडियो को शेयर करो। ठीक है, वर्क कर रहा है। अब कंफर्मेशन के लिए एक तीसरा और आखिरी डिवाइस, देखते हैं अपना वादा पूरा करता है कि नहीं। ना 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 ना। ओ या फाइनली FN+, ये आ गया। ठीक है, अब ब्लूटूथ 5.0 भी आ गया, 3.0 भी आ गया, लेकिन 5.0 हमने किसी और को दे रखा है कनेक्शन, तो अब इस पे आखिरी वाला कनेक्शन यूज़ करेंगे 3.0 वाला। तो ये पेयरिंग हो रहा है, और ये आ गया कनेक्टेड। ठीक है, अब जैसा कि प्रोसीजर है, FN+E दबाना है। ये देखिए ब्लू लाइट जलाना। ठीक है, तो अब इसमें भी ऑपरेशनल हो जाएगा ये। तो क्या लिखें हम, ठीक है। पिछले में मैंने आपको नोटपैड खोल के दिखाया था, इस बार मैं आपको मैसेजेस करके दिखा रहा हूँ कि आप इसमें चैटिंग भी कर सकते हैं। ये देखो सब्सक्राइब आ गया, देखा सब्सक्राइब आ गया, करो सब्सक्राइब चैनल को। और हाँ, मेरे दूसरे चैनल अर्श इनविंसिबल और फूड चैनल अर्श फूड को भी कर लेना सब्सक्राइब, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे। तो ये रहा, नीचे आप कीबोर्ड देख सकते हैं, और ये रहा फ़ोन। तो देखते हैं। तो जी हाँ, जैसे कि इसने अपने ज़बान पे टिका हुआ था, ये 3 डिवाइसेस से कनेक्ट कर रहा है, और इजीली स्विच भी कर सकते हैं, ये भी कहा गया है। तो अब इस डिवाइस से मैं स्विच करता हूँ पिछले वाले डिवाइस पे। करना कुछ नहीं है, FN+W दबाना है, लाइट जल गई, और ये रहा वापस। ठीक है, अब टाइप हो रहा है कि नहीं देखते हैं। बिल्कुल टाइप हो रहा है। अब फाइनली बैक टू द 2.4 गीगाहर्ट्ज़ कनेक्टिविटी, FN+Q, और ये रहा वर्ड, ये देख रही है ऊपर देखिए।
और उप्स कैप्स लॉक दब गया, ASHWOOT और शुट। चलो, और कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन आपका है, टूट पड़ो वहाँ पर। और जैसे कि मैंने कहा था, लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।